हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल बर्ड्स लवर में। मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट सनी मिर्ज़ा पटियाला से। दोस्तों आज हम 27 कबूतर लेके आए हैं आपके लिए सेल के लिए दिल्ली से, हमारे रईस भाई के पास। क्वालिटी चेक करें आप, मोस्टली नीले हैं इसमें कबूतर। जो भी भाई इंटरेस्टेड हो परचेज़ करने के लिए भाई से कांटेक्ट कर सकता है। भाई का नंबर डिस्क्रिप्शन में ही है। चेक करें आप क्वालिटी। हम आपको एक एक करके कबूतर दिखाते हैं। प्राइस से रिलेटेड बात आप सीधा भाई से ही कर सकते हैं। लोकेशन भाई की डली है, आप जाके कबूतर ले सकते हैं भाई से। चेक कर सकते हैं क्वालिटी खुद। प्राइस रीज़नेबल ही होगा, आप भाई से कांटेक्ट करें।